हाँ दोस्तों, मेरे पास एक ओल्ड टेप आया था जिसमें LA4440 ऐसे है। अभी हम ये देखिए, ये ऐसी फटी हुई है। अभी हम इसको चेंज करेंगे। सबसे पहले आपको इसके ट्रैक नहीं तोड़ने चाहिए, जो कि मेरे मुझसे टूट चुके हैं। ठीक है, ये पहले आपको ओपन करके इस तरह से देखना पड़ेगा, इससे ठीक है कि अगर यहाँ से ठीक लगता है तभी भी आप एक बार मल्टीमीटर से चेक कर लीजिए। अगर आपको पता नहीं है मल्टीमीटर से कैसे चेक करता है, तो मेरा दूसरा वाला वीडियो है जिसमें बताया है कि ये ऐसे कैसे चेक करते हैं, वो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। चलो, ये आपको यहाँ पे एक ट्रैक जला हुआ दिख रहा है, जो कि शॉर्ट सर्किट के वजह से जल गया है। आपको याद रखना है, ये जोड़ते समय आपका कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है। आपको किट को गंदा नहीं करना है, जिसके वजह से शॉर्टेज आ सकता है। ये पहले भी इसका काम हो चुका है, जो कि अच्छी तरह से नहीं किया हुआ। चलिए हम अभी इसको आईसी चेंज कर देते हैं।